हाय, वेलकम टू भुक्खड़ ज्वाइंट। आज मैं आप लोगों के साथ एक इम्यूनिटी बूस्टर की ड्रिंक शेयर करने वाली हूँ। ऐसे तो चैनल पे हमने 2 इम्यूनिटी बूस्टर की ड्रिंक शेयर की है, पर ये जो ड्रिंक है इसे आयुष मंत्रालय ने रेकमेंड किया था। जब कोविड स्टार्ट में इंडिया आया था तो आयुष मंत्रालय ने अपनी वेबसाइट से इसे लोगों तक पहुंचाया था और लोगों को कहा था कि आप इस ड्रिंक को पिए, ये बेस्ट है हमारे शरीर में इम्यूनिटी पावर को बढ़ाने के लिए। तो मैं तो तब से इसको पी रही हूँ ज़रूर, क्योंकि बहुत सारे आप काढ़ा मैं भी बनाते रहती हूँ, क्योंकि टेस्ट में थोड़ा सा बदलाव होना ज़रूरी होता है। तो आप भी इस काढ़े को बनाइए। मैं आपको बस यही कहूँगी कि ये जो काढ़ा है इसे आप ऐसे समझिए कि इंडिया के टॉप 15 वैद्यों ने मिलकर रेकमेंड किया। उन्हें पता है कि इंग्रेडिएंट्स के गुण क्या है और शरीर पर इसका प्रभाव क्या पड़ेगा। तो आप भी इसे अपनी किचन में बनाइए और ज़रूर अपने पूरी फैमिली को वंस अ डे और इन 2 डे वंस आप किसी तरह जैसे लोगों का टेस्ट होगा उस हिसाब से आप बनाइए और पीजिए। तो चलिए मेरे किचन में और देखते हैं मैं इस काढ़े को कैसे बनाती हूँ। तो आइए देखते हैं क्या करना है। तो सबसे पहले मैं 2.5 कप पानी लूँगी। ये 2 कप हुआ और उसी कप से ½ कप और ले लूँगी। अब इस सॉसपेन को मैं गैस पे चढ़ा दूंगी। आइए इसके इंग्रेडिएंट्स देखते हैं। तो काली मिर्च, तुलसी, सिनेमन स्टिक, अदरक और गुड़। साथ ही मैं इसमें 4 दाना मुनक्का का डालूंगी जो यहाँ छूट गया है, पर मैंने मुनक्का को बाद में कूटते टाइम डाल दिया। तो सबसे पहले अदरक को मैं ग्रेट कर लूंगी। और जो ये हमारा काली मिर्च है, सिनेमन स्टिक है और 4 दाना मुनक्का के, इन सभी को मैं क्या करूंगी, क्रश कर लूंगी। अब इसे कूटे हुए मिक्सचर को मैं प्लेट में निकाल लूंगी और फिर इन सभी इंग्रेडिएंट्स को एक साथ हमें पानी जो हमारा चढ़ा हुआ था गर्म होने के लिए उसमें डालना है। तो आइए, अदरक, तुलसी का पत्ता, कुटे हुए मसाले और गुड़, इन सभी को डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और वापस से हम इसे ढक के बॉईल होने देंगे। अब देखिए ये हमारा बॉईल हो रहा है और इसका कलर देखिए कितना अच्छा आ गया है। ये गुड़ की वजह से, मुनक्का की वजह से इसका कलर ऐसा चेंज हो जाता है। पर अभी इसे हमें ढक के और पकाना है करीब 10 मिनट तक। पानी काफ़ी रिड्यूस हो गया है। अब देखिए यहाँ पे 1 कप पानी हो गया है। अब मैं इसे छान लूँगी। कुछ लोगों को काली मिर्च थोड़ा सा तीखा लगता है, तो ऐसे में आप ये कंसनट्रेट थोड़ा लाइट बनाइए या लास्ट में इसमें थोड़ा गर्म पानी डाल के आप इसे पीजिए। तो ये बहुत ही अच्छी और स्वास्थ्यवर्धक ड्रिंक है। आप ज़रूर इसे अपनी किचन में बनाइए और मेरे साथ शेयर कीजिए कि कैसा लगा आपको ये ड्रिंक। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक भुक्खड़ ज्वाइंट की टीम पे अपना प्यार बनाए रखिए और हमारे चैनल पे आते जाते रहिए। जो भी नए लोग हैं जो हमारे चैनल को अभी देख रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू। फिर मिलेंगे।